Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज आम H.C.F and L.C.M डिस्कसन करिवा जहाँकि अपकमिंग एग्जाम पाई हेल्पफुल हेबो। तेणु वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु। ओडिशा ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम पाई हेल्पफुल हेबो। आपण माने जदि ओडिशार जेकोसी एग्जाम पाई प्रिपरेशन करूछ ताले वर्तमान चैनल को सब्सक्राइब करि रखंतु जहाँ फल आपको बहुत ही हेल्पफुल हेबो। ता सहित लाइक एंड शेयर मध्य कर दियंतु। आज फर्स्ट क्वेश्चन, 4 bell ring together at a certain time. After this they rung at interval of 6, 8, 10 and 12 seconds respectively. After how many minutes will they be rung together for the first time? এই नंबर को कौन करिवो 6, 8 एवं 6, 8, 10 एंड 12 यार एलसीएम नहीं जीवो। क्लियर 2 रे 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 रे जीवो 3 को ओले देव 2 दूने 4 5 ओले देव 2 3 6 3 रे जीवो 3 1 3 2 को ओलेब 5 को ओलेब 3 1 3 तारे एलसीएम के 2 दूने 4 4 3 12 12 दूने 24 24 5 5 20 5 दूने 10 2 की 12 120 सेकेंड। क्लियर 120 सेकेंड ताले आमको मिनिट रे पचारि 120 सेकेंड ताले केते मिनिट हेबो बाय आमे 1 मिनिट को 60 सेकेंड रे आमे कन्वर्ट करिवा ताले 0 0 कैंसल समान 6 रे जदि आमे कैंसल करिवा 6 दुणे 12 ताले 2 मिनिट। क्लियर ऑप्शन डी इज करेक्ट आंसर। बुझा पड़ला ताले नेक्स्ट नंबर जीवा। नेक्स्ट नंबर, ए टेम्पल हैज 5 बेल which ring at interval 12 15 16 20 25 minutes. If they ring together at midnight, then at what time next will they ring together? ताले এই नंबर को कौन करिवो 12 15 16 20 25 12 15 16 20 25 यार एलसीएम नहीं जीवो 2 रे नवा 2 को 12 15 को ओले दवा 2 8 16 2 10 20 25 को ओले दवा 2 रे नवा 2 3 6 15 को ओले दवा 2 4 8 2 5 10 25 को ओले दवा 5 रे नवा 3 को ओले दवा 5 3 15 4 को ओले दवा 5 5 5 5 25 3 रे नवा 3 1 3 3 1 3 4 को ओले दवा 1 को ओले दवा 5 को ओले दवा ताले एलसीएम के 2 दूने 4 4 5 20 20 3 60 60 चाउ 240 240 गुणन 5 के 240 गुणन 5 5 0 0 5 चाउ 20 2 रहला 5 दूने 10 2 12 तार 1200 हमको मिनिट दे 1200 मिनिट। क्लियर ताले हमको घंटा रे पचारि पे है 1200 मिनिट को केते घंटा हेबो 1200 घंटा को आम मिनिट रे जदि सॉरी 1200 मिनिट को आम जदि घंटा रे कन्वर्ट करिवा ताले 1 घंटा को केते 60 मिनिट ताले 0 0 कैंसल 6 रे जदि कैंसल करिवा 6 दुणे 12 16 ताले 20 घंटा। क्लियर 20 घंटा
कोड़े घंटा ये लक्ष्य कर इफ दे रिंग टुगेदर एट मिड नाइट स्टार्ट कर राति 12 क्लियर राति 12 ये हम PM हम ताले 20 आवर आमर है राति 12 केते हम 24 घंटा हम 24 घंटा को 1 डे ताले हमको 20 आवर्स बाहरी क्लियर राति 12 20 आवर्स केते जीवो देखो ये राति 12 PM रू 12 PM 24 आवर्स होची ताले हमें 24 आवर 1 डे होची तार 12 रू देखो लक्ष्य करो नेक्स्ट जो PM आई देखो फर्स्ट PM एंड सेकेंड PM ता मध्य के 24 आवर्स हम 24 आवर्स मीन्स 1 डे ताले आम 20 आवर्स आमको मिली ताले 12 PM रू आम 4 आवर्स काटिवा ताले आमको 20 आवर्स मिलिबो राइट ताले 12 PM रू 4 आवर काटिले केते हम 8 PM बाहर ताले ऑप्शन ए ही करेक्ट आंसर क्लियर नेक्स्ट नंबर 6 bell commence to a tolling together and toll at interval up to 4 6 8 10 and 12 second respectively in 30 minutes how many times do they toll together ए नंबर को कौन कर 2 4 6 8 10 एंड 12 यार LCM बाहर कर एक 2 नब 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 नब 1 को ओल्लेब 2 1 2 3 को ओल्लेब 2 2 4 5 को ओल्लेब 2 3 6 3 रे जीव 1 को ओल्लेब 1 ओल्लेब 3 1 3 2 को ओल्लेदेव 5 को ओल्लेब 3 1 3 ताले LCM के 2 2 4 4 3 12 12 2 24 24 पंजा 24 पंजा 5 20 2 रहा 5 10 2 12 ताले 120 आमको सेकेंड देती 120 सेकेंड क्लियर 120 सेकेंड आमको पचारि मिनिट पचारि ताले 120 सेकेंड को केते मिनिट आम 1 मिनिट को 60 सेकेंड क्लियर ताले मिनिट आम कन्वर्ट करवा 0 0 कैंसल ताले केते हम 6 रे कैंसल हो 6 दुणे 2 ताले 2 मिनिट क्लियर आमको पचारि इन 30 मिनिट्स ताले 30 मिनिट 2 मिनिट आम हरण करवा ताले केते हो 15 हो क्लियर एक ऑप्शन सी देछि ऑप्शन सी करेक्ट हम ना क्लियर जेहेतु फास्ट रिंग बाजी ताले 1 प्लस करवा क्लियर ताले 16 है करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो आम फास्ट रिंग जो टोलिंग होची ताकू भी आम काउंट करवा क्लियर तेणु 15 + 1 16 हो ऑप्शन डी हो करेक्ट आंसर।